बच्चों, आज हम लोग कहानी सुनेंगे और खर्राटे रुक गए। तो कहानी शुरू करते हैं। ओहो, कौन सो रहा है इस कमरे के अंदर में? पेड़ पर बैठी चिड़िया ने पूछा। कौन भर रहा है इतनी जोर से खर्राटे? गिलहरी ने भी खिड़की से झांकते हुए पूछा। तितलियों ने भी खिड़की के अंदर झांकने की कोशिश की। सभी कान बंद करके बैठ गए। मेढक ने खिड़की के पास फुदकने की कोशिश की। वह भी जानना चाहता था कि कौन सो रहा है अंदर। बंदर बोला, मैं पता कर सकता हूँ। वाह, तो जाओ पता करो कौन सो रहा है अंदर। जोर लगाकर हैया! बंदर ने अपनी पूंछ संभाली और पूरी जान लगाकर दरवाजे की कुंडी खोली। किताबों के ढेर के नीचे बंदर दब गया। खर्राटों की आवाज अभी भी आ रही थी। वाह, किताबें! मोटी किताब, पतली किताब, नई किताब, पुरानी किताब, कैसी कैसी होती किताब। पर यह सब क्यों है सोती किताब? कोई पढ़ नहीं रहा था इन किताबों को, इसलिए ये सो गई और जोर जोर से खर्राटे भरने लगी। मैं भी किताब पढ़ूंगी, गिलहरी ने कहा। मैं भी किताब पढ़ूंगा, मेढक ने कहा। मैं भी किताब पढ़ूंगी, तितली ने कहा। जैसे जैसे सब किताबों को पढ़ने लगे, वैसे वैसे किताबें जागने लगीं और खर्राटे रुक गए। मुझे यह वाली किताब पढ़ने दो। बंदर ने खाना पकाने के बारे में किताब उठा ली। अरे, ये क्या? बच्चों, आप लोगों को यह कहानी कैसी लगी? अच्छा, आप लोग ये बताइए कि आप लोगों को कौन सी किताब पढ़ने में अच्छी लगती है? कौन सी कहानी की किताब या अपने विषय की किताब? बताओ बताओ, जल्दी से बताओ।